वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे टस्क्यूडीएक्स सिरप के बारे में। टस्क्यूडीएक्स सिरप के यूज, डोज, कंपोजिशन एंड साइड इफेक्ट। ये सिरप के उपयोग और फायदे क्या है, कैसे सेवन करना है और ये सिरप के उपयोग किस कंडीशन में किया जाता है। और हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब नाउ फॉर मोर इन्फॉर्मेशन। तो चलिए बात करते हैं कंपोजिशन की। इस टस्क्यूडीएक्स सिरप में 3 दवाई का मिश्रण है। डेक्स्ट्रोमेथोफेन हाइड्रोब्रोमाइड 15 mg, क्लोरफेनिरामिन मिलेट 2 mg और फिनाइलफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg में मौजूद है। टस्क्यूडीएक्स सिरप में डेक्स्ट्रोमेथोफेन हाइड्रोब्रोमाइड होते हैं, जो कि इसका उपयोग ड्राई कॉफ यानी सूखी खांसी को ठीक करने के लिए किया जाता है। फेनिलफ्रिन नेजल डिकंजेस्टेंट यानी बंद नाक से राहत और गले में होने वाली खराश और जकड़न से राहत देने वाली दवाई है। और क्लोरफेनिरामिन मेलेट ये एंटीहिस्टामिनिक ड्रग है जो एलर्जी के लक्षणों जैसे नाक बहना, आंख से पानी गिरना या छींक आने की स्थिति में राहत पहुंचाता है। अब बात करते हैं टस्क्यूडीएक्स सिरप के उपयोग और फायदे। ये सिरप का उपयोग सूखी खांसी, सर्दी, सामान्य जुकाम, नाक और आंखों से पानी आना, नाक और गले में खुजली होना, छींक आना, गले में खराश, नज़ला और एलर्जी के लक्षणों को ठीक करने के लिए टस्क्यूडीएक्स सिरप का उपयोग किया जाता है। डोज की बात करें, टस्क्यूडीएक्स सिरप का इस्तेमाल कैसे करें। ये टस्क्यूडीएक्स सिरप खाना खाने के बाद या बिना खाए भी लिया जा सकता है। 2 साल से ऊपर के बच्चों को 2.5 ml से 5 ml तक दिन में 2 बार या 3 बार और 18 साल से ऊपर के व्यक्तियों में 5 ml से 10 ml तक दिन में 3 बार। ये दवाई लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श करें। साइड इफेक्ट, नीजिया यानी मिचली आना, वोमिटिंग, भूख कम लगना, अगर ऐसे कोई लक्षण बिगड़े तो डॉक्टर से सलाह ले। और हमारा वीडियो देख करके कुछ जानकारी मिली हो तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि और जानकारी के लिए हमारा वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो।